नमस्कार, रूपी ऑर्गेनिक गार्डन में आपका स्वागत है। जय जगन्नाथ। ये एडिनियम मैं बीज डाली थी, ऑनलाइन में बीज मंगाई थी। 7-8 ठो बीज था उसमें, तो इसमें 6 ठो निकला है और 6 का ग्रोथ अच्छा ही है। आज इसको 40 दिन हो गया है। और ये फिटोनिया का मैं चारा डाली हूँ, सामने वाली भाभी तोड़ के दी है तो मैं इसमें गाड़ी हूँ। और इसमें एक ठो शो का मेरा है, उसमें इससे निकाल के मैं इसी में लगाई थी। इसमें बहुत सारा था, इसमें करीब 15-20 ठो था। मैं एक दिन ऐसी पानी गिर रहा था तो बाहर रख दिया और तबीयत ख़राब के चलते मैं ला नहीं पाई। आज जब मैं लाई तो पूरा गल गया था, तो अच्छा हुआ इसमें एक ठो है, तो उससे निकल जाएगा। बाकी वीडियो अच्छे लगता है तो लाइक शेयर करिएगा। जय जगन्नाथ।